गुड़ की, इसको गोड़ी कहते हैं हम, कितना अच्छा मिक्स हो गया। हम्म। तो फिर ऐसा मिक्स हो गया, फिर इसको शाम को रात को खाना है। खाना खा लिया इसको भी, इसके बाद में भी पानी करके कुछ नहीं पीना है। सभी खाना पीना हो गया तो ये खाकर रात को खाली मुंह साफ कर लेना, लेकिन पानी नहीं पीना इसके ऊपर। देखो आधा चम्मच घी में ये रेडी। अच्छा, रात्रि बेला रात को खाना पीना है, ये खाना है खाने के बाद, सोने के टाइम, लेकिन पानी नहीं पीना है इसके बाद। इसीलिए लिटरली 2 घंटे तक नहीं पीना।